वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्पी समोसे। तो चलिए देखते हैं हम इसे कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और उसमें 2 कप मैदा डाल लेंगे। फिर हम इसमें 1 टीस्पून अजवाइन डालेंगे, 1.5 टीस्पून नमक आप अपने स्वाद के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। और फिर हम इसमें 1/4 से थोड़ा कम घी डालेंगे। हम मोयन के लिए यहाँ घी का ही यूज करेंगे, इससे समोसे और भी अच्छे और क्रिस्पी बनेंगे। अब हम इसको डाल के इसको हाथ से इस तरह से मिला लेंगे। हमें हाथ से इस तरह से इसे मसल लेना है। फिर हम मैदे को ऐसे मुट्ठी में बांध के देखेंगे। अगर जो ये कुछ इस तरह से बंध रहा है तो मतलब ये जो मोयन है वो परफेक्ट पड़ा है। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको सान लेंगे। हमें एक बार में ज्यादा पानी नहीं डालना है और हम इसे बहुत ही टाइट सानेंगे। अब ये मैदा सान के रेडी हो गया है। इतना मैदा सानने में हमने आधे कप पानी का यूज किया है। हमें इसे बहुत ही टाइट सानना है। अब हम इसे एक प्लेट से आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे। और अब हम फिलिंग के लिए एक पैन को गरम कर लेंगे और उसमें 3 टेबलस्पून तेल डाल देंगे। जब तेल हल्का गरम हो जाएगा तो हम इसमें 3/4 टीस्पून जीरा डालेंगे। और 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इसको हल्का फ्राई कर लेंगे। जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा तो हम इसमें 1/4 कप मटर का डाल देंगे। यहाँ पे मैंने मटर को हल्का सा पानी में बॉईल कर लिया था। अब इसको भी हल्का फ्राई कर लेंगे। फिर हम इसमें ये उबले हुए आलू डाल देंगे, जिसको मैंने हाथ से मैश कर लिया है। इसे हमें थोड़ा मोटा ही मैश करना है, इसको एकदम महीन नहीं करना है। ये आलू को मैंने एक सीटी पे कुकर में उबाल लिया था। फिर हम इसमें 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 3/4 टीस्पून भुना हुए जीरे का पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून आमचूर पाउडर, 1 टीस्पून चाट मसाला और स्वाद अनुसार नमक डाल के मिला लेंगे। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और इसको मिला लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को ठंडा होने देंगे। अब हम समोसे के ऊपर वाला कवर बनाएंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले जो हमने मैदा सान के रेडी किया था उसको ले लेंगे और उसकी छोटी छोटी लोई बना लेंगे। हमें लोई का साइज मीडियम रखना है। अगर जो आपको समोसा छोटा करना है तो आप छोटा साइज ले सकते हैं। मैं यहाँ आपको 2 समोसे बना के दिखाऊंगी, एक छोटे साइज का और एक बड़े साइज का। ये देखिए, मैंने यहाँ पे मैदे को रोल करके इसकी छोटी छोटी लोई काट ली है चाकू की मदद से। यहाँ मैंने नाइफ का यूज इसलिए किया है ताकि ये जो लोई है वो बराबर साइज की कटे। अब हम इस लोई को हल्का गोल करके इसको बेलन की मदद से बेल लेंगे। यहाँ पे ये मैदा बहुत टाइट है, इसलिए ये चिपकेगा नहीं। अगर जो ये चिपके तो आप थोड़ा सा तेल का यूज कर सकते हैं। और हमें इसे बेलने में थोड़ा सा मेहनत ज्यादा लगेगी क्योंकि ये जो मैदा है वो बहुत ही ज्यादा टाइट है। इसे हम हर तरफ से बराबर बेल लेंगे और अब हम इसे बीच से चाकू की मदद से काट लेंगे। और अब हम इसका ये आधा पार्ट लेंगे और इसको जिस तरफ से हमने काटा है उस तरफ से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हम इसके एक हिस्से पे पानी लगा लेंगे ताकि ये चिपक जाए और खुले नहीं। और अब हम दूसरी तरफ से भी इसको फोल्ड करके जहाँ पे हमने पानी लगाया है वहां पे रख के इसको चिपका देंगे। और अब हम इसे हाथ से इस तरह से दबा लेंगे अच्छे से ताकि ये खुले नहीं। अब हम इसको इस तरह से हाथ में पकड़ के इसके अंदर जो हमने आलू की फिलिंग बनाई है वो डाल लेंगे। और अब हम ऊपर के साइड भी पानी लगा लेंगे और इसको दबा के चिपका देंगे।
तो ये देखिए हमारा एक समोसा बनके रेडी हो गया है। इसी तरह से हम ये जो दूसरा पार्ट हमने काटा है उसका भी समोसा बना लेंगे। और अब हम एक बड़े साइज का समोसा बनाएंगे, तो उसके लिए हम एक बड़ी लोई लेंगे और उसको भी उसी तरह से हम बेल लेंगे। इसे हर तरह से बराबर बेलने के बाद हम इसे बीच से काट लेंगे। और अब हम वही सेम स्टेप्स वापस से रिपीट करेंगे ये समोसा बनाने के लिए। फिलिंग हमें बहुत ज्यादा नहीं भरनी है। फिलिंग हमें इतनी भरनी है कि ये आराम से दब जाए। और इसको भरने के बाद हम हल्का सा अंदर की तरफ दबा देंगे। अब हमारा ये समोसा भी बनके रेडी हो गया है। इसी तरह से बाकी समोसे भी हम बना लेंगे। और अब हम इनको फ्राई करते हैं। तो इसके लिए हमने मीडियम फ्लेम पे तेल को गरम कर लिया है। तेल बहुत ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए। समोसे डालने से पहले हम एक बार इसे चेक कर लेंगे। हम थोड़ा सा मैदा इसमें डालेंगे। मैदा थोड़ा रुक के ऊपर आएगा तो मतलब ये परफेक्ट है इस समय डालने के लिए। अगर जो मैदा तुरंत ऊपर आ जाता है तो इसका मतलब है तेल बहुत गर्म है, हमें इसे थोड़ा ठंडा करके फिर डालना है। अब हम इसमें सारे समोसे डाल देंगे और इसे फ्राई होने देंगे। एक बार में हम बहुत ज्यादा समोसे नहीं डालेंगे। इसे फ्राई होने में 10 से 15 मिनट लगेंगे। हम इसे बीच बीच में पलटते रहेंगे और हमें इसे तब तक डीप फ्राई करना है जब तक ये हल्के गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब ये समोसे फ्राई हो गए हैं, तो अब हम इसे एक नैपकिन पे निकाल लेंगे ताकि जो इसका एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए। हमारे समोसे एकदम रेडी हैं। इसको गर्मा गर्म सॉस या चटनी के साथ सर्व करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर जो आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे बाकी वीडियोस देखने के लिए आप इन इमेज लिंक पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। सो स्टे ट्यून्ड एंड कीप वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय।